वेलकम फ्रेंड्स, सेल्फ अध्ययन पर टाइपिंग मास्टर में न्यू कीज़ के बारे में यानी कि कैपिटल लेटर्स को हम कैसे यूज़ करेंगे उसे हमें आज की क्लास में देखना है। 4.3 एक्सरसाइज करने के बाद हमें 4.5 और 4.7 को यूज़ करना है। अगर हमें कोई भी डाउट रहता है किसी भी कीज़ के अंदर तो हम रिव्यू विजार्ड का यूज़ कर सकते हैं। उन कीज़ पर हम एक्स्ट्रा वर्किंग करके उसको अच्छे से स्मूथ कर सकते हैं और अपनी प्रैक्टिस को और इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो चलते हैं, सबसे पहले न्यू कीज़ कैपिटल में हम कैसे इसका इस्तेमाल करेंगे। जब हम इसको स्टार्ट करेंगे यहाँ पर हम देखेंगे कि जब हम होम रो पे अपनी कीज़ को सेट कर देते हैं तो F वर्ड जैसे ही हमने प्रेस करा आप देखेंगे राइट हैंड का हमें लिटिल फिंगर शिफ्ट दबाना है और उसको F को प्रेस करना है। इसी तरीके से जब हम अपने राइट इंडेक्स फिंगर से J प्रेस करेंगे तो हमें अपने लेफ्ट हैंड की लिटिल फिंगर से शिफ्ट को प्रेस रखना है और फिर से राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर से J को प्रेस करना है। यानी कि जब हम राइट हैंड से यूज़ करेंगे शिफ्ट का तो हमें लेफ्ट हैंड से कीज़ को प्रेस करना है, एंड अगर हम लेफ्ट हैंड से शिफ्ट को प्रेस करते हैं तो राइट हैंड से हमें जो कीज़ है इस्तेमाल करनी है उनको हम यूज़ करेंगे कैपिटल लेटर में बदलने के लिए। तो इस चीज़ को जब आप प्रैक्टिकली यहाँ पर करेंगे तो आप खुद से देखेंगे कि कमांड्स पे आप कैसे वर्किंग करेंगे। लेफ़्ट हैंड की जब आप फिंगर्स को प्रेस करेंगे, राइट हैंड की फिंगर्स को प्रेस करेंगे शिफ्ट पर, तो आपको यहाँ पर स्मूथली टाइपिंग करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो एक बार जब आप इसके प्रैक्टिस करेंगे तो आप इजीली पैराग्राफ जो हम आगे करने वाले हैं उस पे आप अपनी कमांड्स को और अच्छे से इंक्रीज कर पाएंगे। तो एक बार आपको ये प्रैक्टिस करना है। तो यहाँ पर ये एक्सरसाइज को हम फास्ट ट्रैक मोड में एक बार कंप्लीट कर लेते हैं। आप भी इसको खुद से एक बार जब प्रैक्टिकली करेंगे तो अच्छे से आपकी कमांड्स इस पर हो जाएगी। एक्सरसाइज कंप्लीट होने के बाद हमें यहाँ पर जो वर्ड्स दिए जाएंगे उनको भी हमें कंप्लीट करना है। ये वर्ड्स को हमें यहाँ से कंप्लीट करना है। अगर आप गलती भी करेंगे तो कीबोर्ड आपको गाइड करेगा कि आपको किस फिंगर से किस बटन को प्रेस करना है। तो ये एक्सरसाइज हमें कंप्लीट करना है, देन हम अपनी स्पीड यहाँ पर चेक करेंगे। एक्सरसाइज कंप्लीट होने के बाद जब हम नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे हमें 4.4 एक्सरसाइज को स्किप करना है और चलना है सेंटेंस ड्रिल पर। यहाँ हम अपनी स्पीड को चेक करेंगे। तो लगभग 2 मिनट 10 सेकंड में ये एक्सरसाइज हमने कंप्लीट कर ली। आपको ध्यान रखना है जब आप कीज़ को प्रेस करें कैपिटल लेटर की तो आपके फिंगर्स सही जगह पर प्रेस हों। एक्सरसाइज कंप्लीट होने के बाद हमें नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। यहाँ हमारी स्पीड थोड़ी सी कम हो चुकी है, 40 to 50 के बीच हमारा टारगेट था और यहाँ पर हमारी स्पीड आ रही है 47 वर्ड पर मिनट। थोड़ा सा हमने टाइम लिया क्योंकि कैपिटल लेटर था, उस वजह से हमें शिफ्ट प्रेस करने में थोड़ा सा स्टार्टिंग में टाइम लगा। जैसे जैसे हम कमांड्स अच्छे से मजबूत करते रहेंगे हमारी स्पीड और ग्रो करती रहेगी। यहाँ पर हम एक और पैराग्राफ ड्रिल है जिसको आप करने वाले हैं क्योंकि हम कीज़ को पहले ही सेट कर चुके हैं कैपिटल लेटर की, तो होपफुली यहाँ पे स्पीड हमारी अच्छी आए। तो एक बार हम इसको भी यहाँ पर कंप्लीट कर लेते हैं। तो इस पैराग्राफ को करने में लगभग 5.5 मिनट के आसपास मुझे लग गए और वन टाइम में मैंने इसको कंप्लीट कराया है। कोई मैंने एडिटिंग नहीं करी, पहले मैंने कोई प्रैक्टिस भी नहीं करी, सीधे वन टाइम में ही मैंने इसको एक बारी में कंप्लीट करने की कोशिश की है। और यहाँ पर थोड़ी मिस्टेक्स भी ज़्यादा हुई है, लेकिन फिर भी देखते हैं क्या हमारी स्पीड निकल के आती है। हमने इसको कंप्लीट कर देना है एंड यहाँ पर जब हम पूरा कंप्लीट होने पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे हमारी स्पीड हमें दिख रही है 47 वर्ड पर मिनट। तो इस पैराग्राफ में हो सकता है आपकी स्पीड उतनी ना आए, जैसे हमारा टारगेट है 30 वर्ड पर मिनट का। तो अगर आपकी 30 वर्ड पर मिनट ना आए तो आपको यही प्रैक्टिस बार बार करनी है और अपनी जो भी कमांड्स में आपको ज़्यादा दिक्कत हो रही है उसको रिव्यू विजार्ड पे जाकर प्रैक्टिस करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको
कैपिटल एफ में दिक्कत आ रही है, या कैपिटल यू में दिक्कत आ रही है, या कैपिटल एस में दिक्कत आ रही है, या कैपिटल जे में दिक्कत आ रही है, इसको आप एक बार खुद से यहाँ पर रिवाइज कर सकते हैं रिव्यू विजार्ड की हेल्प से। और ये चैप्टर आपको कंप्लीट करना है। देन जब हम ये चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे, हमारी स्पीड यहाँ पर प्लस हो जाएगी 30 से, तब हम यहाँ से नेक्स्ट चैप्टर को अपनी नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपकी स्पीड क्रॉस कर जाती है तो ही आपको वो वीडियो वॉच करना है।